गाइस कैसे हैं आप। एक बार फिर मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आशा होगी खुश होंगे, तंदुरुस्त होंगे, मस्त होंगे। गाइस बहुत जने कमेंट कर रहे थे कि यामाहा एमटी का अपना भाई तुम साउंड सुनवा दो, इसका साउंड कैसा है। तो गाइस मैंने सोचा एक ब्लॉग ही बना दूं। तो फिर अपन चलते हैं अपनी यामाहा का टेस्टिंग करते हैं, साउंड कैसा दे रही है। अभी तक तो मैंने टेस्ट किया नहीं है, फाइनली अपन यामाहा का टेस्ट साउंड करेंगे। स्टार्ट कर देखते हैं अपन। तो गाइस फाइनली अपन चालू करते हैं गाड़ी को और इसका साउंड चेक करेंगे। तो गाइस आप फाइनली देख चुके होंगे कि किस तरीके की आवाज़ आ रही है। फाइनली अपनी यामाहा MT BS6 मॉडल है, जो कि टॉप मॉडल है, अभी 2024 का साउंड है। वही आपने कमेंट किया था गाइस, तो आप फाइनली देख चुके होंगे कि किस प्रकार की आवाज़ आ रही है। तो गाइस फिर मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो आपको अच्छा ही लगा होगा। तो गाइस जो भी मेरे चैनल को नए देख रहे हैं, पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।